आज सुबह एयर एशिया के कोलकाता से बागडोगरा आने वाले विमान में अचानक धुआं निकलने से महिला व बच्चों को घुटन महसूस होने लगी, जिसको लेकर विमान के अंदर यात्रियों में अफरा तफरी मच गया। बाद में विमान के अंदर उपस्थित विमान कर्मी द्वारा यात्रियों को समझा के सुरक्षित बाहर निकाला गया। मिली जानकारी के अनुसार यह विमान 4 घंटे की देरी से बागडोगरा पहुँचने की संभावना है।